तो नमस्कार, मैं आप लोगों के बीच हूँ। नाम लिखता हूँ परस साहू, रहने वाला कवर्धा का हूँ। कवर्धा फाइटर से जबरदस्त रिजल्ट हमारे सामने निकल कर आया है, जिसमें हम 40 साल से पुराना खांसी दमा अस्थमा का जबरदस्त रिजल्ट लिए। जो रिजल्ट लिए पहले हम उन्हीं के जुबानी सुनते हैं क्या क्या दिक्कत था और क्या क्या प्रोडक्ट है। सर आपके पिताजी हैं जी, क्या नाम लिखते हो सर? रामकिशन मेरावी जी। जी आपके पिताजी को क्या दिक्कत था? सांस की प्रॉब्लम। कितने दिन से था दिक्कत आपके पिताजी को? छोटे से उम्र में, लगभग 2 साल, मतलब पैदा हुए तब से 2 साल के बाद, है ना? तो लगभग 40 साल हो गए खांसी को। जी। तो अभी कैसा है खांसी आपका पिताजी का दमा अस्थमा खांसी का दिक्कत? तो क्या क्या प्रोडक्ट आप क्या क्या दवाई चलाए? दोस्तों आप देख सकते हो हमारी इम्यूनोडाग, वायरल डाग और कफ डाग, साथ में पंचतुलसी, इन्हीं को आज चलाया है। और दूसरा महीना प्रोडक्ट चल रहा है इनका, और दूसरा महीना प्रोडक्ट चलने के बाद आज कहा जाए तो कितना आराम है आपके पिताजी को खांसी में? अभी तो हाँ, तो आज कहा जाए तो ज़्यादा नहीं तो आप देख सकते 99% आराम है। अगर 1% खांसी अगर व्यक्ति को ना आए तो चल भी नहीं सकता। तो आज 99% हम 100% आज आप आराम कर चुके हैं हम 40 साल के खांसी में। तो हमारे पास ज़बरदस्त रिजल्ट है। तो दोस्तों आप देख सकते हो हमारे CPS के प्रोडक्ट में कितना ज़बरदस्त रिजल्ट है। तो मैं ये नहीं कहता कि आप लोग मेरा प्रोडक्ट यूज़ करो, सबसे पहले आप रिजल्ट देखो। आपको अगर दिक्कत है खांसी का और कोई भी दिक्कत है तो एक बार संपर्क कर सकते हो।